जब वो उसे ले जा रहे थे तो वो समझ गया था कि अब आरिफ से बिछड़ने की बारी है। मेरा सारस बहुत बेचैन था। मैं उसे अपने करीब ला रहा था और वो मुझसे बस मेरे पास आने के लिए बेताब था। वो जान गया था कि अब हम जुदा होने वाले हैं। यहाँ से ले जाने के बाद उसे कानपुर के चिड़ियाघर में बंद कर दिया, कैद कर दिया मेरे आज़ाद सारस को। हेलो गाइस, तो आप लोग कहते हैं जो पक्षी को दिमाग नहीं होते, पक्षी को दिमाग कैसे नहीं? तो देखो सारस पक्षी जो है ये इंसान से कितना प्यार करते हैं। जैसे जैसे इंसान करते हैं वैसे ये पक्षी भी करते हैं। तो आप लोग कमेंट में हमको बताइए जो इस पक्षी के बारे में, जो क्या पक्षी अच्छा है, सही है, गलत है, क्या है, नहीं है, वो हमको कमेंट करके बताइए। थैंक यू सो मच।